ہم آئے آپ کی ابھی الفتح پہ, وہ سامنے ہیں اور یہاں پہ کافی زیادہ برانڈ ہے. ٹھیک ہے جی, سب سے پہلے شیخ صاحب کے لیے میں نے یہ چیز مل رہی ہے 2,20,000 میں, اور کون سی 70 بیٹری والی, یہ ہم لوگ کھیلتے تھے بچپن میں. کیا پرائز ہے اس کے؟ 11,500 سب سے چھوٹی, اور یہ اچھی ہے ویسے, ہے چھوٹی ویسے, یہ صحیح ہے. اس میں سے نکلتا ہے پانی 4800 روپے کے, اور بچوں کے کھلونے بھی کافی زیادہ لگے ہوئے ہیں, یہ گنس لگی ہوئی ہیں. ہم لوگ کھڑے ہیں یہاں پہ, سائیکل بھی ہے, یہ گیم کھیلنے والی ہے بچوں کی, یہ شوز لگے ہوئے ہیں, چپلیں لگی ہوئی ہیں, کپڑے لگے ہوئے ہیں. سب جو بائک سے اگر ہم کو وہ 50 کی ملتی ہے, یہاں سے ملے گی کوئی 150-200. کیا بات ہے, یہ ہمارے کھوائیں گے آج شیخ صاحب, تو آج تو شیخ ہی کھوائے گا. یہ شیخ صاحب نے پلے کہ آج نہیں یہ کھوائے گا, آرڈر آ چکا ہے تو ابھی دیکھتے ہیں. ہاں جی شیخ صاحب کی نکلے آج, میں تو کیا لاٹری نکلے گی. یہ پیس کیونکہ میں کھانے لگا ہوں, آج شیخ صاحب سے کھایا نہیں جا رہا, یقین کرے. السلام علیکم جی, آج کیا کرتے ہیں نظر بھی لوگ, تو آج ہم آئے ہیں جی پرسما مال. یہ ہمارے ایک شیخ صاحب ہے یہاں پہ رہتے ہیں, تو انہوں نے مجھے کہا جی چلتے ہیں پرسما مال پہ, میں نے کوئی چیز دیکھنی ہے, کیونکہ مارکیٹ کے اندر جو ہے نا چیزوں میں اور یہاں میں فرق ہے. ہم آئے ہیں آپ کی ابھی الفتح پہ, وہ سامنے ہے جی الفتح, تو یہ ہمارے شیخ صاحب ہیں, کیونکہ آپ کو پتا نا کہ ہمارے شیخ صاحب کے بس دن آ رہے ہیں وہی والے جو کبھی ہمارے بھی آئے تھے. تو ہمارے شیخ صاحب نا ٹرائی کر رہے ہیں کہ کہاں پہ چیز سستی ملتی ہے اور کہاں پہ چیز مہنگی ملتی ہے. تو اس نے ایک چیز دیکھی ہے باہر کی طرف. شیخ صاحب کیا آپ نے باہر دیکھا ہے؟ باہر مہنگی سمجھ لیں, کچھ چیزیں ہیں مہنگی ہیں, کچھ سستی ہیں. اچھا چلو جی, اب ہم چلتے ہیں جی الفتح پہ, آپ کو وہ دکھاتے ہیں وہ باہر اور یہاں پہ کوئی فرق ہے کہ نہیں ہے, تو پھر آپ کو بتاتے ہیں. اور یہاں پہ کافی زیادہ برانڈ ہے. ٹھیک ہے جی, اور یہ ہم لوگ کھڑے ہیں جی ابھی جی ٹی روڈ کے اوپر. ہمارے شیخ صاحب آپ کو پتا ہے کہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں نا سونگھ لیتے ہیں کھانے پینے کی, کیونکہ ان کا جو ناک کا سونگھنے کا بہت تیز ہے کھانے پینے کے نام پہ. جہاں جہاں پہ کھانے کی چیز ہوتی ہے نا یہ وہاں وہاں جاتا ہے, اور جہاں جہاں کپڑے ہوتے ہیں نا وہاں پہ تالا لگا ہوتا ہے. یہ اس جگہ پہ مجھے نہیں لے کے جاتا, یہ بس مجھے لے کے جاتا ہے جہاں پہ کھانے کے ساتھ ہی. بندو خان بیکرز یہ دیکھیں, اور یہ آپ کو پتا کہ ہمارے لاہور کی شان ہے, لاہور سے اس نے سٹارٹ کیا تھا, تو ابھی تو ہر شہر میں اس کی برانچیں بن رہی ہیں. تو ابھی چلتے ہیں جی اندر کی طرف. A few moments later. آ گئے ہیں جی الفتح پہ, اور یہ سب سے پہلے شیخ صاحب کے لیے میں نے یہ چیز, شیخ صاحب یہ دیکھیں, اور کیسی ہم اس کو چیزیں دکھا رہے ہیں. یہ ہمارے شیخ صاحب بھی, یہ دیکھیں بچوں کے گھر بنے ہوئے ہیں, اور یہ بائکس. اچھا پرائز کم ہوئے ہیں جی اس کے 70 کے الفتح پہ. اس بائک کا جی 2,40,000 یہاں پہ مل رہی ہے 2,20,000 میں, اور کون سی 70 بیٹری والی, یہ دیکھیں الیکٹرل وہی بیٹری والی ہے نا, اور کہڑی یہ پانی نہ چل دی. تو جی یہاں پہ 20,000 کا فرق ہے کم از کم, ہاں 20,000 کا, اور اس کے ساتھ بالکل چھوٹی سی گیم لگی ہوئی ہے, یہ ہم لوگ کھیلتے تھے بچپن میں. یہ والا یہ بھی اچھی ہے ویسے, اس کے پرائز کا نہیں پتا کہاں پہ لگی ہوئی ہے. ہاں جی یہ لگے ہوئے ہیں 55,000, 55,000 کی ہے یہ چھوٹی گیم. شیخ صاحب کھیل دے رہے ہیں نا ویسے, بہت زبردست ہے. تو ابھی آپ کو وہ الیکٹرانک کی ایک دو چیز ہے وہ یہاں پہ دیکھتے ہیں. چلاؤ شیخ صاحب جی. یہاں پہ یہ دیکھیں جی کپڑے استری کرنے کے لیے استریاں لگی ہوئی ہیں. رات کو بات ہو رہی تھی جی استری ہونی چاہیے, یہ دوسری بھی ہے وہ والی, کیا نام ہے اس کا, کیا پرائز ہے اس کے؟ 11,500. پھر اس کے ساتھ بلو والی ہے, ہمیں تو چاہیے کوئی 2,250 والی, وہ ملے گی. یہ ہوگی میرے حساب سے سب سے چھوٹی, اور یہ اچھی ہے ویسے, ہے چھوٹی ویسے, یہ صحیح ہے. اس میں سے نکلتا ہے پانی, پانی کے ساتھ. یہ ہے جی 6,000 کی, یہ چھوٹی والی. اس کے بعد ہے جی یہاں پہ وزن چیک کرنے والا,
मशीन्स। अल फतेह का मैंने नाम काफ़ी ज़्यादा सुना हुआ है, काफ़ी ज़्यादा है, रेट भी ठीक है इसके, बाहर और अंदर में इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ठीक है बिल्कुल। ग्रोसरी भी है सारी, सामान भी है सारा। यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं कप्स, और कप ये देखें जी लगा हुआ है 425 रुपए का एक। अच्छा प्राइस इधर जो है ना अल फतेह पे प्राइस वैसे थोड़े से ज़्यादा हैं, कम नहीं है, ज़्यादा प्राइस है। और ये ग्लास लगे हुए हैं, ये 6 ग्लास 4800 रुपए के, ये वाला। उसके बाद ये फिर छोटे ग्लास हैं 5070 रुपए के, ये लिखे हुए हैं प्राइस ऊपर। अच्छा हम जो लेके आते हैं सबसे लोग वो ये वाले, ये देखें, और यहाँ पे ये लिखे हुए हैं 540, ये ठीक है। बाहर ये 600 के मिलते हैं, ये वाला ग्लास बाहर 600 का है और यहाँ पे 540 का है, ये भी ठीक है 540। इस तरह के मैं उस दिन लेके आया हूँ, तो ये भी ग्लास प्यारा है वैसे, ये मुझे वैसे अच्छा लगा ये ग्लास। अभी और भी कुछ देखते हैं जो प्यारे ग्लास हैं उनके प्राइस बहुत ज़्यादा। यहाँ पे बच्चों के लिए ये देखें डायनासोर ज़बरदस्त, और ये कितने का है जी, प्राइस नहीं लिखे हुए, हाँ वो लिखे हुए हैं जी 2600। और बच्चों के खिलौने भी काफ़ी ज़्यादा लगे हुए हैं, ये गन्स लगी हुई हैं, और ये वो डांस करने वाला। और जी उसके अलावा ये देखें बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे खिलौने हैं यहाँ पे। आप जीटी रोड के ऊपर हों तो ये अल फतेह पे आप आएँ तो काफ़ी ज़्यादा आपको मिल जाएगा ये बच्चों के। आजकल जानवर शानवर, हमारा बेटा भी बहुत ज़्यादा शोर करता है जी मुझे ये लेके दें, तो काफ़ी ज़्यादा है उसके पास, तो ये बच्चों की गुड़ियाँ बच्चियों की। तो हमने काफ़ी ज़्यादा आपको शॉपिंग सेंटर दिखाए हैं, तो आज हमने कहा चलें क्योंकि आजकल इसी तरह की हम लोग वीडियो बना रहे हैं ना कि सस्ती चीज़ कहाँ से मिलती है और महंगी कहाँ से मिलती है, तो हमने कहा चलें इसी में चलते हुए। ये बैग्स देखें कितने प्यारे हैं, ये देखें लैपटॉप के लिए। अभी चलते हैं खाने पीने। तो जी गाइस यहाँ पे सर्फ लगा हुआ है, बड़ा फ़र्क है यार यहाँ पे, प्राइस कम है वैसे यहाँ पे सर्फ के। अच्छा मुझे था कि होना चाहिए वैसे। अच्छा कुछ कुछ चीज़ों में काफ़ी प्राइस हैं और कुछ कुछ चीज़ें सस्ती हैं। एक जैसे ये वाली आइटम है, ये वाली, ये मैं लेके जाता हूँ, ये यहाँ से मुझे मिल रही है जी 160 का। चलो ले लेते हैं, वैसे मेरा मूड तो नहीं था, ले लेते हैं। ट्यूब्स उस दिन हमने वो वहाँ से ली थी, ब्रश लिए थे यहाँ पे पूरी, आप जो भी हैं प्राइस वैसे ठीक है यहाँ के, ज़्यादा प्राइस नहीं है, नॉर्मल है रेट, इंटरनेशनल नेशनल सब पड़े हुए हैं। तो जी गाइस हम लोग खड़े हैं, यहाँ पे साइकिल भी है, ये गेम खेलने वाली है बच्चों की, और इसमें बॉल भी पड़े हुए हैं, और ये है जी 1,09,000, ये पूरा बच्चों के साथ में बच्चियों के फ्राकें हैं, और ये शूज़ लगे हुए हैं, चप्पलें लगी हुई हैं, कपड़े लगे हुए हैं सब। लेकिन रश नहीं है यहाँ पे, बिल्कुल रश नहीं है, ये छोटी साइकिल। तो जी गाइस हम लोग वहाँ से बाहर आ गए हैं जी अल फतेह से, तो मैं आपको जो बताऊंगा कि इतना बस ठीक है, मतलब कि इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, बस ठीक है, प्राइस ज़्यादा है, कुछ चीज़ों के प्राइस कम है और कुछ चीज़ों के प्राइस बहुत ज़्यादा है। तो अगर आपका दिल चाहता है तो आप ले लें, अगर नहीं दिल चाहता ना लें। यहाँ पर ज़्यादातर लोग आते हैं जो वो अमीर लोग हैं, गाड़ियों शाड़ियों वाले, यहाँ जिनके पास ज़्यादा पैसा है, अल फतेह पे ज़्यादातर वही लोग आते हैं। तो हमारे जैसे या हमारे जैसे हम सिंपल लोग हैं, मतलब हम ना इतना ज़्यादा हाई पे जाते हैं ना ज़्यादा लो पे जाते हैं, नॉर्मल जो है ना वो ठीक रहता है। तो
बस ठीक है, अगर आप आपके पास पैसा है तो अल फतेह पे ठीक है, क्योंकि इस्लामाबाद में भी इनकी एक ब्रांच है उधर सेंटोरस के नीचे, तो इन्होंने जहाँ जहाँ ब्रांचें बनाई हुई हैं ना सब हाई जेंट्री के ऊपर जाके बनाई हुई हैं, कि जो जैसे आप लाहौर में डिफेंस कह सकते हैं, DHA कह सकते हैं, इधर भी इन्होंने DHA आ गई है थोड़ा सा उसके पास बनाई हुई है, तो ये है थोड़े से प्राइस इनके ज़्यादा। शेख साहब जो हमारे जैसे होते हैं मतलब के इतने महंगी चीज़ें जो बाइक से अगर हमको वो 50 की मिलती है यहाँ से मिलेगी कोई 150-200 ऐसे ही है ना, प्राइस में ज़्यादा है, कुछ चीज़ों में कमी है और कुछ ज़्यादा मैंने आपको दिखाया इसमें, तो वैसे ही हम लोगों ने क्या चलो आज आपको दिखाते हैं, अभी कुछ खाते हैं और थोड़ी सी गपशप लगाते हैं बैठ के। क्या बात है, ये हमारे खवाएंगे आज शेख साहब, तो आज तो शेख ही खवाएगा, ये शेख साहब ने भुलेख है कि आज नहीं ये खवाएगा, जो भी खाएंगे हम आपको दिखाते हैं, चलते हैं। जी गाइस हम लोग जी पहुंच चुके हैं यहाँ पे, अभी GT रोड पे हम लोग खड़े हुए हैं, तो यहाँ पे कोई चीज़ अभी खुली नहीं है, बंद है, क्योंकि आज जुमा है तो इसलिए बंद है, क्योंकि अभी टाइम हुआ है 12 बजे हैं और सारी मार्केटें बंद हैं, तो अभी हम आए हैं जी KFC पे बहुत देर के बाद, तो यहाँ से हम लोग शेख साहब की पसंद का इसलिए हम लोग ना जा रहे हैं अंदर की तरफ, तो अभी खाते हैं तो आपको भी दिखाते हैं क्या खाते हैं, ठीक है। तो जी फ्रेंड हम लोग बैठे हुए हैं जी इधर, तो आज सिर्फ खाने का मतलब ये है बर्गर जो हम लोग खा रहे हैं, आप सिर्फ ना बर्गर की हद तक देखें, ये ना देखें कि हम लोग कहाँ पे बैठ के खा रहे हैं, खाली हम लोग नहीं खा रहे, सब खा रहे हैं यहाँ पे बैठ के, तो हमारे शेख साहब जो है ना, शेख साहब जी हूँ आराम है जी, बहुत आराम है, तो आप गाइस देखें कि मुझे चोट अभी भी लगी हुई है और ये बंदा जो है ना मुझे उठा के लेके आया है, क्या है जी मैं आपको आज कुछ खिलाता हूँ, ये देखने चोट पहले से बेहतर है, तो अभी हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं अपने ऑर्डर का इंतज़ार कर रहे हैं, तो अभी आता है फिर आपको दिखाते हैं, A few moments later. तो जी हमारा ऑर्डर आ चुका है, तो अभी देखते हैं। हाँ जी शेख साहब की निकले आज, मैं तो क्या लॉटरी निकलेगी, तो जी ड्रिंक और वाइट हमने कहा चलें ये पीते हैं और बर्गर, और साथ में ये है एक इन्होंने दिया है जी ब्रोस्ट का पीस, और साथ में है जी बर्गर और जिंगर बर्गर है जी, और तो अभी देखते हैं खाते हैं मज़े करते हैं, तो बाद में फिर हम आपको दिखाएंगे तो किस तरह का था। तो गाइस ये पीस ये मैं खाने लगा हूँ, आज शेख साहब से खाया नहीं जा रहा यकीन करें, क्योंकि शेख साहब को उस वक्त नहीं खाया जाता जब ये ना इसकी जेब से कुछ जाए, तो मुझे तो आज बड़ा मज़ा आ रहा है, तो मैं आज खाऊंगा जी पीस, तो इतना मज़ा आएगा आपको मैं बता नहीं सकता, तो मिलते हैं खाने के बाद। तो जी गाइस हमने विज़िट किया अल फतेह का भी, तो अल फतेह पे जाने का मतलब यही था कि हम लोग दिखाएँ आपको कि कितने कितने महंगे यहाँ पे शॉपिंग सेंटर हैं, सस्ते भी हैं, ये शॉपिंग सेंटर में असल में जाने का मतलब यही होता है कि थोड़ी सी चीज़ हमें कंपनी की मिल जाए, अच्छी मिल जाए, जिससे हमें ये होता है कि एक एतमाद होता है, तो लेकिन इतने ज़्यादा चार्जेस नहीं होने चाहिए कि कोई भी आम बंदा या कोई भी जो हमारे जैसा हो जाए और उसको फ़र्क पड़े कि बाहर से चीज़ एक बेहतर मिल रही है, और भी सेंटर हैं शॉपिंग सेंटर हैं मैं उनके नाम नहीं लेना चाहता, तो ये है कि बहुत ज़्यादा ठीक लगा, अच्छा लगा, बस बेहतर है, और उसके बाद बर्गर खाया मज़ा आया उसका भी, ठीक है टेस्ट, क्योंकि भूख लगी हुई थी, जब भूख लगी होती है टेस्ट हो या ना हो तो ओके करना चाहिए, तो ठीक है, तो इंशाल्लाह ताला लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और बेल का बटन जरूर दबाओ, फिर मिलेंगे नए व्लॉग के साथ, अल्लाह हाफिज़।